हमको बता दीजिए कि समय क्या है, पता ही नहीं चला। क्या 12 बजे 4:30 बजे। और बताइए, ऑफिस आ रहे हैं आधा घंटा। क्या पता। 26 अगस्त को बाबा का हरियाली श्रृंगार है। इस बार पूर्णिमा और प्लस सावन का आखिरी दिन है। इस वजह से पूरा गर्भगृह से लेके मंदिर के दरबार तक टोटल शिव रूप में दिया गया है। शंकर जी के बाल शिव रूप में दिया गया, क्योंकि बटुक भैरव शंकर जी के बाल रूप है। सुबह 5 बजे मंगला आरती के उपरांत दर्शनार्थियों के दर्शन के लिए खुल जाएंगे। 7 बजे बिस्मिल्लाह खां के पोत्र द्वारा शनाई वादन होंगे। उसके उपरांत 10 बजे से सांस्कृतिक प्रोग्राम चलेंगे, जो सायंकाल 4 बजे चलेंगे। 4 बजे के बाद बच्चों द्वारा बटुक द्वारा, जो 16 साल से कम बटुक द्वारा 7:30 बजे तक उनका प्रोग्राम चलेंगे। 7:30 के बाद संकल्प संस्था द्वारा प्रोग्राम चालू होगा। रात्रि 8:30 बजे बाबा के महाआरती होंगे, जिसमें 1.25 किलो कपूर, 1.25 लाख बत्ती व 11 बोतल मदिरा द्वारा खप्पर भरा जाएगा। दर्शनार्थियों के लिए सुबह 5 बजे से ही दर्शन व प्रसाद का वितरण उपरांत चलता रहेगा। जो दर्शनार्थी लाइन पर रहेंगे उनके लिए ठंडा पानी व बिस्कुट भी चलते रहेंगे। कितने वर्षों से परंपरा चल रही है? ये 27-28 साल से तो हम जानते हैं। उसके उपरांत पिताजी का। किस बार खास क्या रहेगा हरियाली श्रृंगार? खास इस बार ये रहेगा कि पूरा का पूरा रूप भैरव शिव रूप रहेगा। गुफा के अंदर से घुसते हुए मंदिर तक पूरा शिव रूप रहेंगे। बाबा चांद पर दर्शन देंगे।